आपने कभी सोचा है आई लव यू का आविष्कार कौन से देश में हुआ? चाइना में। इसमें सारी खूबियां चाइना की है, ना कोई गारंटी ना कोई वारंटी, चलें तो चांद तक नहीं तो शाम तक। अब ये अफवाह कौन फैला रहा है कि बाबा रामदेव ही बचपन में मोगली थे, इसलिए उनको जंगल की सारी औषधियों के बारे में मालूम है। बारिश शुरू होते ही शहर वाले वाओ कितना रोमांटिक मौसम है, और गांव वाले जल्दी मोबाइल चार्ज कर ले पक्का लाइट जाएगी। जिंदगी में चाहे कुछ भी करो, लेकिन कभी अपनी बहन से पैसे उधार ना लो। मैंने 150 लिए थे, 3 बार चुका दिए, अभी भी 250 रुपये बाकी हैं। इंसान जब रोता है तो आंसू गिरते हैं, तो हंसते टाइम दांत क्यों नहीं गिरते? जितना वक्त मैंने इंस्टाग्राम और फेसबुक पर बर्बाद किया, उतना वक्त जादू टोना सीखता तो सबके बाबू शोना मेरे काबू में होते।